नौजवान पीढ़ी के बच्चे जो यहाँ बैठे हैं, मेरी बात अगर उनके दिलो दिमाग पर असर कर जाए तो जो माँ बाप से अलग रह रहे हैं, इस कविता को सुनने के बाद सबसे पहला काम ये करेंगे कि वो अपने माँ बाप के साथ रहने लग जाएंगे। एक बुढ़िया माँ पूरे समाज से कह रही है, सुनो बेटियों बेटो सुन लो, यह एक माँ की सत्य कहानी है। सुख पाने के दिन आए तो आंखों में आया पानी है। शादी हुई थी धूम से मेरी, जीवन सफल किया मैंने। जीवन का हर लम्हा सुख से उनके संग जिया मैंने। मां बनने की व्याकुलता मेरे मन में घुमड़ रही थी और बेटा पाने की इच्छा इनके दिल में उमड़ रही थी। खुश होकर लोटपोट होने का वह शुभ दिन भी आया, पर बेटी को घर में पाकर दुख का बादल गहराया। फिर बहुत मिन्नतें मांगी हमने, अब की लड़का हो जाए। जीवन के मरुस्थल में प्रभु आशा का सावन बरसाए। पर न जाने क्यों ईश्वर ने मेरे अरमानों का मंदिर तोड़ दिया। इस बार भी कुदरत ने मेरा पुत्री से नाता जोड़ दिया। स्वामी मेरे हर पल इस बात से चिंतित रहते थे, कौन चलाएगा वंश हमारा, बाहर बाहर ये कहते थे। बेटा पाने को प्रतिपल हम रहने लगे थे बेकरार। आंगन में बस एक फूल खिले, ये धुंध रहती थी सदा सवार। रोज प्रार्थना होती थी घर में, हम रोज मांगते थे वरदान। सुमन खिला दो मेरे घर में, ईश्वर कर दो एक एहसान। झाड़ फूक जादू टोने हमने भांति भांति के करवाए। मंदिर मस्जिद गुरुद्वारों तक के हमने चक्कर कई लगाए। देवी देवताओं की मिन्नतों का फल आखिर मैंने पाया। और एक भोर का दिनकर घर में नई रोशनी लेकर आया। मेरे भी रोम रोम में ममता मचल रही थी, खुशियों की सरिता इनके मन में उफल रही थी। बहनों की राखी उस दिन जोर जोर से मुस्काई। बड़ी मुद्दतों के बाद मिली थी बहनों को भाई की कलाई। दिन देखा न देखी दोपहर, रात रात न सोती थी। बेटे का मुख देख देख कर बहुत बहुत खुश होती थी। उसके मल को अमृत जानकर अपने हाथों से धोया। बेचैनी बढ़ जाती थी यदि एक पल को भी वो रोया। स्वामी मेरा अकस्माती एक दिन हो गया भगवान को प्यारा। मेरे लिए तो बेटा ही था अब धरती पर एक सहारा। भूखी रह रह कर भी उसे खिलाकर मैं भेजती थी स्कूल, क्योंकि बेटा ही होता है यहाँ हर माँ के जीवन का मूल। जवानी लुटा दी पूरी मैंने बेटे को करने में जवान। फुलवारी घर की महकेगी, बदल जाएगा मेरा दिन मान। बहू आएगी, पांव दबाएगी, सेवा करेगी वो भरपूर। मेरी सारी चिंताएं होंगी उसके आने से तब दूर। खुशियां ही खुशियां होंगी, घर में किलकारी आएगी। महक उठेगा मन का मधुबन, अंगने में बाहर छा जाएगी। पोता हो या पोती मैं उनको खूब नचाऊंगी। उनके संग बच्ची बनकर मैं खेलूं और खिलाऊंगी। पर बहू ने आते ही कर डाले मेरे सारे सपने चूर। दूर दूर रहने लगी वो होकर के धन में मगरूर। थाली में लाकर रोटी पटके, बार बार हाथों को झटके। कहूं अगर कुछ करने को तो गुस्सा होकर पांवों को पटके। पोते को कभी हाथ में लूं तो बोले ये गिर जाएगा। तुमको सर्दी है सासू जी, इसको जुकाम हो जाएगा। बैठ अकेले कमरे में अब खूब खूब मैं रोती, और रो रो कर मंद पड़ गई है मेरे नैनों की ज्योति। ताने मार मार कर वो मुझको घायल कर जाती। मन ही मन में सोचूं क्यों मौत मुझे ना आती। बर्तन क्या टूटा मेरे हाथों से, बहू जोर से चिल्लाई। ये बुढ़िया न जाने कब मरेगी, धीरे से वो बड़बड़ाई। वृद्धाश्रम में भेजो इनको, मैं संग नहीं रह पाऊं।
अपने बेटे की परवरिश करूं या दिन भर इनकी टहल बजाऊं। बेटे ने भी न जाने कैसे ये कहने की हिम्मत कर डाली, वृद्धाश्रम में तेरी होगी माँ अच्छी तरह से रखवाली। सुनते ही मेरी आंखों से छलक पड़ा आंसू का प्याला। आश्चर्यचकित हो आत्मा बोली, बेटा तूने ये क्या कह डाला। आज बुढ़ापे में मुझको चाहिए जब तेरा यहाँ सहारा। बीवी की बातों में आकर कर रहा है तू माँ से किनारा। आंसुओं से आंचल भिगोकर बोली, मैं वृद्धाश्रम में नहीं रह पाऊंगी। आंसुओं से आंचल भिगोकर बोली, मैं वृद्धाश्रम में नहीं रह पाऊंगी। बिना बहू पोते के बेटा बेमौत वहां मर जाऊंगी। बीच में बहू टपक पड़ी, बंद करो अपनी बकबक, लगा रखी है आज सुबह से ही कैसी है चकचक। सुनो अपनी माँ को कर दो अब वृद्धाश्रम में भर्ती, नहीं तो मैं अपने बेटे को लेकर पापा के घर चल दी। नहीं नहीं बहू, मेरे कारण तुम मेरे बेटे से मत जाना दूर। बेटा मुझको पहुंचा दो वृद्धाश्रम, है अब मुझको ये मंजूर। माँ की व्यथा कहते कहते मेरे हृदय की पीड़ा बढ़ती जाती। युवा पीढ़ी क्यों माँ बाप के प्रति अपना फर्ज भूलती जाती। जन्म देते ही यदि माँ ने बेटे को अनाथ आश्रम भिजवाया होता तो आज बेटे ने माँ को वृद्धाश्रम नहीं दिखाया होता। जन्म देते ही यदि माँ ने अपना फर्ज भूलाकर बेटे को अनाथ आश्रम भिजवाया होता तो आज बेटे ने माँ को वृद्धाश्रम नहीं दिखाया होता। माँ बाप से बढ़कर दुनिया में कोई देव है ही नहीं। सारे तीर्थ है इनके चरणों में, इस धरती पर अन्यत्र नहीं, इस धरती पर अन्यत्र नहीं, इस धरती पर अन्यत्र नहीं।